एक गांव में एक मेहनती किसान रहता था। उसके पास कोई मददगार नहीं था। एक दिन उसने देखा एक प्यारा छोटा कुत्ता पपी उसके खेत में घूम रहा है। पपी की आंखों में मासूमियत थी। अचानक किसान की फसल का बोरा गिर गया। पपी फौरन भागा और बोरा खींचकर वापस ले आया। किसान मुस्कुराया और बोला, तुम तो बहुत अच्छे You're दोस्त such a हो। good helper. रोज पपी किसान के साथ खेत में That's काम it. करता Pull है, it along. कभी चीजें उठाता है।